So now we are leaving for Jibhi. आज हमारा ट्री हाउस में स्टे है. So we'll go there and then we'll see वो कैसा है. I think so वो भी अच्छा होगा. यहाँ का experience भी अच्छा था. It was really nice. So if you want to come, you can come and stay in hostel. जो मैंने आपको दिखा दिया है. It's a nice stay. अभी ठंड है तो हाँ, they are providing 2 blankets also, तो ठंड तो नहीं लगी. It was really good. So this was the cafe जिसमें हम कल रात में थे. ये हॉस्टल से बिल्कुल पास है. ये हॉस्टल है, ये व्यू है और ये कैफे है. So doing the push-ups challenge. कितने push-ups मारती है at different places in Jibhi? पुशअप डिफरेंट नहीं मारने. कितने मारती है बोला मैंने. 3, 4, yes, 5, yeah, 6, yes, 7, yes, 8, 9, 10, one more, 11, one more, 12, one more, 13, yeah, 14, yeah, one more, 15, yeah, that's it. मेरे सारे भी है. I'll switch. And that's the view, and that's cafe, that's home 1964. Good people, it was nice here. So we are leaving today. अभी हम सोच रहे हैं कि we both will walk करके जाते हैं क्योंकि यहाँ पे जो टाइम टू टाइम बसेस आती है. हाई वॉक करके कर ली थी तो उतर आएगी. हाँ, हमने आते हुए भी वॉक किया था एटलीस्ट 2 किलोमीटर्स, राइट. 3.5. तो अभी वापस जाते हुए ये हमारे साथ. आई डोंट नो व्हाई यहाँ पे हमारे साथ एक तो डॉग साथ चली ऊपर चल रहे थे हम, तब भी एक था हमारे साथ फ्रेंड. अभी हमारे साथ ये है बीपी. सी वेट कर रहा है ये पूरा जब हम चल रहे तब चल रहा है. तुम कहाँ से आए हो? घर भूल जाओगे अपना. It's really nice to have a new friend. Dogs are so cute. Walking in the woods. मजा आ रहा है. अच्छा है, मौसम भी अच्छा है. प्लेजेंट है वेदर. बीच बीच में धूप है, बीच बीच में छाव है. अच्छा है. हम बोल सकते हैं हमने शोजा में ये वाटरफॉल देखा है. See, I'll show you the waterfall. आपको आवाज आ रही होगी. वाटरफॉल कम है, मतलब आप यहाँ पे बैठ सकते हो ना. अच्छा है, मतलब आप बैठ सकते हो किसी भी जगह आराम से. चिल करो, वाइब्स लो. एंड आई होप यू विल ऑल्सो गेट अ फ्रेंड. ये पता नहीं अभी पता नहीं क्या दिख रहा है इसे. यहाँ कुछ भी नहीं है. ऑल अलोन. स्कैरी. चलो भागो. आ जाएंगे इधर. ऊपर क्या दिख रहा है? क्या पता मेरे कैमरे में कुछ ऐसा आ जाए. पैरानॉर्मल दिन में एक्सपीरियंस. क्या दिख रहा है बाबू तेरे को? She wants to pee now. अब ये बंदी जा रही है सुसु करने. बात है. I found a good spot to sit. यही तो मजा आता है जब ऐसे तुम ट्रैवल कर रहे हो और ऐसे किसी जगह पे बैठो. ये We'll continue our journey. We are thinking हम 6 किलोमीटर चलेंगे. पुशअप चैलेंज. रहने दे. पुशअप्स एट द क्रीक.
हम इस कैफ़े में आए हैं, रास्ते में ही था तो हमें अच्छा लगा, सो वी थॉट कि खाना खा लेते हैं एंड देन वील गो। स्टार्टिंग में डिसाइड कर लिया था, उसके बाद 10 और चीजें डिसाइड करी, उसके बाद बाद में वो ऑर्डर दिया, स्टार्टिंग में डिसाइड किया था। इट्स वेरी स्लो सर्विस, मर गए हम यहाँ पे, आधा घंटा हो गया। जल्दी चपाती लोगी और चपाती, एक चपाती 20 रुपए की, पर वो कुछ घी वगैरह नहीं है। डिसअपॉइंटेड है, जस्ट हंग्री ना। डन। हम सोच रहे हैं हम पहले वाटरफॉल देख ले और फिर जाए। क्या यहाँ पे एक और हॉस्टल है, मैड पैकर्स, अगर आपने करना हो तो बिल्कुल वाटरफॉल वाले रास्ते पे ही है। जब आप मैप्स में देखेंगे आपको वाटरफॉल का रास्ता मिल जाएगा एंड दिस इज द मेन गेट फॉर द वाटरफॉल। वेरी फ्यू पीपल, ये बाढ़ की वजह से सब टूटा पड़ा है। वाटरफॉल है और अब हमने सारा सामान लेकर आया, हमने बाहर पता नहीं किस पे ट्रस्ट करके बेंच पे रख दिया है, गेट पे ही छोड़ दिया हमको। I think that's enough. I'm taking the waterfall now. तो जो ये हॉस्टल है, हॉस्टल से जो इधर को सड़क जा रही है ये वाटरफॉल के लिए जाती है। यहाँ पे बीच में ये कैंपिंग साइट भी है और जगह भी रहने की, तब ये वाला साइड भी एक्सप्लोर कर सकते हैं। एक और बस मिल गई वाटरफॉल से, हम इस बस में जा रहे थे 800 मीटर्स अवे। हमें कॉल करके जो लोकेशन थी उससे पहले ही बोल दिया उतरने को, क्योंकि आई थिंक रास्ता यहाँ से होगा। सो विल सी। भैया आए हैं लेने। टू मच ऑफ वॉकिंग, आज तो कार्डियो हो गया। हाँ, और मेरे ना पैर का जो नाखून है वो जूते पे बच रहा है। अभी उधर धूप है तो आई थिंक अब सुबह ही आएगी, तो मैं मॉर्निंग में सनराइज में शूट करूँगी। अभी तो इस तरफ तो सनसेट ही लग रहा है मुझे। वन मोर फ्रेंड।
और मैं व्लॉग एडिट करूँगी साथ में, क्योंकि आज मंडे, कल ट्यूसडे है, मेरे को व्लॉग डालना है। मेरे को कुछ भी नहीं आता। I feel so sleepy. आते वक्त मैंने ये वीडियो नहीं ली थी, अभी ले रही हूँ। बहुत स्पेशियस है, वॉशरूम तो बहुत स्पेशियस और सुंदर है। दिस इज़ द नाइट व्यू। हम यहाँ नहीं सो रहे हैं, हम ऊपर सोएंगे, और ऊपर ज़्यादा गर्मी है, नीचे थोड़ा ओपन स्पेस है ना। मे बी 4 आवर्स हम यहाँ सोएंगे, फिर हम नीचे आ जाएंगे, फिर बाकी के 2 घंटे हम बाहर सोएंगे। हाँ, पूरा पैसा वसूल। बाहर तो नहीं सोएंगे, बाहर तो हम सिर्फ सुबह जल्दी उठ के बैठेंगे, क्योंकि वहाँ धूप आई होगी। सो दिस इज अ स्पॉट। मतलब यहाँ पे मेरा मन कर रहा है, मैं एटलीस्ट 2 दिन तो रुकना चाहिए था। मैं तो सोची थी इसको खरीद लूँ, अगर पूछूंगी ये बेचोगे तो कितने का बेचोगे। यू मस्ट ट्राई, मतलब एक बार तो ट्री हाउस में रहना पक्का। इतना अच्छा, इतना इतना ज़्यादा मज़ा आ रहा है यहाँ पे, और बहुत कोजी है। उन्होंने हीटर भी दिया है हमें, हमने हीटर ऊपर ही ले आए हैं खुद से ही। आई थिंक जो ये वाला जो हमने किया है ये 4 मैक्सिमम कैपेसिटी यहाँ पे रह सकते हैं, क्योंकि ये गद्दा ऊपर है। 4 नहीं, इस अगर पे आप 2 कुछ बंदे दोस्त सो जो सकते बाहर हैं। सोना चाहते हो बालकनी, हाँ, 6 भी बालकनी आ में सकते हैं। हाँ, ज़्यादा भी आ सकते हैं, डिपेंड्स। और जैसे जैसे आपका वो बढ़ेंगे पर्सन, वैसे वैसे प्राइस दे इंक्रीज। आई थिंक पर पर्सन इट इज 2000, इट्स लाइक दैट। इट्स वेरी नाइस। And more each day. And this makes me sad. And it hurts. Hurts so bad. Day 2. So this is our morning breakfast. Wow, beauty. View is amazing. बहुत ठंडी पहनी। तो हमारा तो ऐसा मन कर रहा है हम आज भी रुक जाते हैं यहाँ पे। तो नाउ वी आर लीविंग। हमारी बस है अंकिता 7 की 7 की हमारी बस है, तो 2 बजे से चलेगी, यहाँ पे बसेस चलती रहेगी। तो हम 8 पहुँचने को भी हमें 2 या 3 घंटे लगेंगे, वो सड़क पे डिपेंड करता है। तो वी आर लीविंग दिस ब्यूटीफुल स्टे, बट आई एम प्लानिंग मैं यहाँ पे फिर से आऊँगी दिसंबर में। तो मैं एक बार आपको एक लुक दिखा देती हूँ। हम यहाँ पे सोए नहीं दोनों, हम ऊपर ही सोए थे। फिर जब सुबह धूप हो गई तो फिर मैं तो नीचे आ गई थी, मुझे कुछ शूट करना था। एंड बाय माय फेवरेट स्पॉट। बहुत बहुत सुंदर बनाया है, मन कर गया यहाँ प्रॉपर्टी खरीद लूं। चलो, मशरूम है ये। वो मशरूम ले जाए डिनर के लिए। चल चल। बाय ट्री हाउस। आई एम सो सैड। इतना सुंदर है, मैं तो आने वाली हूँ यहाँ पे, दोबारा से आऊंगी। So pretty. Bye stay. मुझे खरीदना है ये। भाई इस बंदे ने इतनी सही चीजें लगाई थी ना अंदर, ब्रांडेड। उफ, इतना सही बनाया था, मजा आ गया देख के। एक नया बना रहे पास, आई थिंक 2-3 अकोमोडेशन है, ये अभी नया बन रहा है। और ये एक ऊपर है, एक इधर है, ये हमारा था, एक वो नीचे है, अभी ये नया बन रहा है। अनदर ट्री हाउस, देखो कैसे बना है। ने पेंट कर दिया ना तो उसके एस्थेटिक लुक। चलिए। हाँ,
कि वुड है, इसको मेरे को पेंट करना। वुड तो सही लगता है। We found a spot to sit. हम यहाँ पे बैठेंगे थोड़ी देर। भाई क्या ठंडा ठंडा पानी आ रहा है और इतनी गर्मी लग रही है। अब हम यहाँ पे थोड़ी देर बैठ के चिल करेंगे। वैसे हमारे बस वाले ने हमें डंडा दे दिया है। वैसे हमारी 7 बजे की बस थी एंड ही कॉल्ड एंड सेड कि आपकी बस जल्दी आ रही है 5 बजे। हमने बोल दिया भाई हम जिब्बी से ओट तक तो नहीं पहुंच सकते इतने जल्दी, आपको वेट करना पड़ेगा। कहता ठीक है बता देना जैसे भी हो, हम अपना टाइम लेके जाएंगे। अब देखियो देखिए मैं डाल रही पैर, बहुत ठंडा है, बहुत ठंडा है, बहुत। इट्स लाइक फ्रीजिंग कोल्ड। So that this was a stay, ग्रीन कलर का है जो। तो हम ट्री हाउस पे लेना भूल गए वीडियो because we were enjoying the moments there. So this is the last place in Jibhi where she is doing push-ups. Back Siddhirat. बाबू एक बार देखो इधर, टूशा है। तो हम बस लेने के लिए यहाँ खड़े हैं। हमने सोचा कुछ पी लेते हैं। सो वी केम टू दिस कैफे, रास्ते पे ही था। सो हम यहाँ पे कोल्ड कॉफी ले गए। मीठे के बिना नहीं रह सकते। हाँ ले ले। और हैप्पीनेस वाइल हैविंग फूड। बस स्टॉप पे बस रुकी है आई थिंक फॉर 10-15 मिनट्स। फिर यहाँ से फिर से चलेगी ये। तो ओट के लिए हमें मतलब 1 घंटा तो लगेगा ही, अभी 1 घंटा और लगेगा। तो हम ओट पहुँच जाएंगे। हम उस बस वाले को बोल देंगे भैया जल्दी आ रहे हो तो आ जाओ, हम तो पहुँच गए। फिर हम ओट से हमारी बस है ज़ीरकपुर के लिए। तो आप कभी भी जिब्बी आएंगे फ्रॉम दिल्ली या चंडीगढ़ तो इट इज़ बेटर कि आप ओट में ही उतर जाए। मनाली जाओगे फिर 70 किलोमीटर पीछे आना पड़ेगा। तो ये ओट का बस स्टैंड है। टनल जैसे ही ख़त्म होती है ये आ जाता है। आप यहाँ से जिब्बी के लिए निकल सकते हैं, तो यहीं उतर जाना। और यहाँ से पकौड़े ज़रूर खाना। शर्मा स्नैक्स। सो नाउ द ट्रिप हैज़ एंडेड। नाउ वी लीव। हमारी बस से आने वाली है 10 मिनट में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। लव यू। वेट फॉर माई नेक्स्ट ब्लॉग।